तो गाइज आज हमारे पास है एंटी स्पोर्ट्स का क्रिस्टल आर्क प्रो। ये एक ऐसा प्रीमियम गेमिंग कैबिनेट है जिसके फीचर सुन के आप लिटरली बोलोगे भाई बवाल चीज है बे। एक्चुअली इसके अंदर आपको मिलता है कर्व्ड टेम्पर्ड ग्लास। ये एक सिंगल पीस ऑफ टेम्पर्ड ग्लास है जो कि आपके फ्रंट से लेकर बिल्कुल साइड तक है। एंड ये इकलौता कैबिनेट है जो कि आपको कर्व्ड ग्लास होने के साथ साथ तीनों साइड में ही टेम्पर्ड ग्लास ऑफर करता है, साइड में, फ्रंट में और टॉप में।